हेलो दोस्तों, आज हम देखेंगे कि साउंड रिकॉर्डर की मदद से कैसे हम जो साउंड माइक का इशू है वो चेक करेंगे और आपका जो माइक है वो प्रॉपरली सेट करेंगे। जैसे कि हेडफोन का माइक लैपटॉप या कंप्यूटर के साथ सेट करते वक्त प्रॉब्लम आती है, तो इसकी प्रॉपर सेटिंग आज हम देखेंगे। तो कंट्रोल पैनल में जाते वक्त हार्डवेयर एंड साउंड में जाना है कंट्रोल पैनल में, और हार्डवेयर एंड साउंड पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद साउंड पे क्लिक करना है। उसके बाद हमें प्लेबैक में जो हेडफोन्स है इनको सेट करना है, जो कि नीचे ऑप्शन आएगा। और जो स्पीकर्स है ये आपके लैपटॉप के स्पीकर है, इनको डिसेबल करके रखना है। इसके बाद रिकॉर्डिंग में जाना है। रिकॉर्डिंग में एक्सटर्नल माइक को ऑन रखना है और इंटरनल माइक को डिसेबल करना है। एक्सटर्नल माइक में भी आपको इधर क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक कर सकते हो या फिर डायरेक्ट कॉन्फ़िगर पे क्लिक करिए। सॉरी, कॉन्फ़िगर नहीं, प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करिए। क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ पे करने के बाद लिसन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो लिसन टू दिस डिवाइस है इसको अनचेक कर देना है। ये जब आप कनेक्ट करोगे तो ये टिक करके आएगा, लेकिन अपने को ये अनचेक करना है, जिसकी वजह से आप जो बात कर रहे हो वो रिवर्स आपको हेडफोन में साउंड नहीं आएगा। इसकी वजह से अगर आप इसको क्लिक करते हो तो आप जो बात कर रहे हो इमीडिएटली इको साउंड आपके हेडफोन में आएगा। तो आपको अगर कोई वीडियो रिकॉर्ड करनी है, खुद की आवाज़ रिकॉर्ड करनी है तो प्रॉब्लम आएगा। इसके लिए ये अच्छा रहेगा कि आप इसको अनचेक करें। तो इसको ओके कर देना है, बाकी किसी सेटिंग को छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है और फिर से ओके कर देना है। बस इतना सिंपल है। तो ये आज का बहुत ही अच्छा इन्फॉर्मेशन था मेरे हिसाब से। ऐसे ही नए नए टेक चैनल के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।